हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं कोल्ड रिलीफ ऑयल। सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है और पैन में मैं डालूँगी मस्टर्ड ऑयल। मैंने लिए हैं कुछ लहसुन की कलियाँ, इसको मैंने छोटा छोटा बारीक बारीक काट लिया है। इसको मैं इसमें डाल दूँगी। इसके साथ ही इसमें डालेंगे 2 चम्मच अजवाइन और इसको गर्म होने देंगे। आपको इसको लो फ्लेम पे ही रखना है। इसको रखे हुए मुझे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। देखिए लहसुन का कलर है ना जो, वो बिल्कुल ब्लैक हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब ये ठंडा हो चुका है। हम इसको कांच की एक छोटी शीशी में छान के इसको रख लेंगे। और जब भी बेबी को लगाना हो तो आप इसको ल्यूक वार्म कर सकते हो, फिर लगा। ये ट्राइड एंड टेस्टेड रेमेडी है, बस एक बार इसको बना के रख लो और जब भी आपको यूज़ करना हो इसको ल्यूक वार्म कर लो। ये ऑयल हमारा रेडी है। आपको इसको बेबी को रात को सोते हुए हेड मसाज आप इससे कर सकते हो। आपको इसको दिन में नहीं लगाना है, रात को ही लगाना है, क्योंकि ये लगाने के बाद हवा नहीं लगनी चाहिए। तो रात को बच्चे को सोते हुए इसको लगाएं और आप यूज़ करके इसको ज़रूर देखना कि कोल्ड रिलीफ में बहुत अच्छी रेमेडी है।